को बीमारी है, जो जिसको खांसी है, पुराना खांसी है, उनके गले में धारण करा दीजिए। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं पुराना खांसी के बारे में। जो कुछ लोगों को खांसी के बारे में काफ़ी दवा इस्तेमाल करते हैं खांसी होने के वजह से, लेकिन उनका खांसी पूरी तरह से ठीक नहीं होता है और बहुत पुराना हो गया, 5 साल पुराना या 10 साल पुराना, और उसके वजह से काफ़ी दवा इस्तेमाल करके भी कुछ फ़ायदा नहीं हुआ है, उनका खांसी कभी ठीक नहीं हुआ है। तो दोस्तों उन लोगों के लिए मैं आज नेचुरल लेके इलाज लेके आया हूँ, बल्कि आप लोग बोल सकते हैं एक नेचुरल टोटका लेके आया हूँ, जिसके माध्यम से आप लोग वो ये टोटका को अपनाएंगे अच्छी तरह से सही नियम अनुसार, तो आपका जो खांसी है वो जितना भी पुराना खांसी होने दो वो जड़ से खत्म हो जाएगा दोस्तों। वो भी बिल्कुल नेचुरल है, कोई भी आदमी इस्तेमाल कर सकता है। बस आप लोग शुरू से लेके आखिर तक मेरा पूरा वीडियो देखिए और मैंने जैसे बताया इसी तरह आप लोग सही नियम अनुसार इस्तेमाल करके देखिए मेरा बताया गया टोटका, फिर देखना आपका यह खांसी पूरी तरह से जड़ से खत्म हो जाएगा दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शेखर नाथ। आप सबका स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल कुदरत की दुनिया। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और पास में देखना एक बेल का आइकन दिया हुआ है, उसको भी प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट करके रखना, ताकि जब भी मैं इस तरह का वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए और आप लोग मेरा वीडियो को देख के उसका फ़ायदा उठा सके। और जो लोग फेसबुक पेज पे मेरा वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरा पेज को फॉलो कर लीजिए। चलिए दोस्तों देखते हैं आगे का वीडियो। देखिए दोस्तों, आपका सामने जो मैं पौधा दिखा रहा हूँ, इस पौधे को अच्छी तरह से देखिए और पहचानने की कोशिश कीजिए। वैसे मैक्सिमम लोग तो देख के पहचान गए होंगे ये किसका पौधे है, और जो लोग नहीं पहचानते फिर भी मैं बोल रहा हूँ दोस्तों, ये चुई मुई का पौधे है या लाजबंती का पौधे है। क्योंकि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, इसका पत्ते को आप लोग छू लेंगे या टच करेंगे तो ये मुरझा जाएगा, क्योंकि ये शर्मिला टाइप का है, ये शर्म से झुक जाता है, मुरझा जाता है, इसलिए उसको लाजबंती बोला जाता है। कोई चुई मुई बोलता है, अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग भाषा में अलग अलग नाम से उसको पुकारा जाता है। वैसे दोस्तों ये दो प्रजाति का है, एक सादा वाला, एक काला वाला। जो सादा वाला रहता है उसका पौधे देखने में पूरा सबुज रंग का रहता है, और जो काला वाला रहता है उसका पौधे पूरा काला सा रहता है। तो जो काला वाला रहेगा वो मिट्टी में नीचे ही फैलता रहेगा, और जो सादा वाला रहेगा वो ऊपर की तरफ किसी भी दूसरा पौधे का सापुट मिल गया, किसी भी सापुट मिल गया तो ऊपर की तरफ ही फैलता जाएगा और लंबा सा होते जाएगा, और देखने में सबुज रंग का आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों को ये पौधे जो दिखाई दे रहा है साधारण पौधे हैं, लेकिन ये मानव जीवन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण पौधे हैं दोस्तों, क्योंकि इसका मदद से काफ़ी बीमारियों का इलाज किया जाता है, और तंत्र विद्या में भी उसका काफ़ी ऊपर का दर्जा दिया गया है। उसका मदद से काफ़ी तंत्र विद्या भी किया जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण पौधे है। खास करके दोस्तों जो सादा वाला लाजबंती है या छुई मुई है, उसका काम ज़्यादा ही लगता है। तो दोस्तों आज भी हम लोगों को इसका मदद से हम लोगों का जो पुराना खांसी है, जो काफ़ी दवा भी इस्तेमाल कर चुके हैं फिर भी ठीक नहीं हुआ, बहुत पुराना है, 5 साल पुराना या 10 साल पुराना, जो थक गए हैं कोई भी दवा इस्तेमाल करके फिर भी ठीक नहीं हुआ, तो आज भी हम लोगों को इसका मदद से इलाज करना है या टुटका इस्तेमाल करना है। इस टुटके को आप लोग सही नियम अनुसार अगर इस्तेमाल कर लेंगे तो आपका खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों आप लोगों को कैसे क्या करना है ध्यान से सुनिए। जिन लोगों को ज़्यादा खांसी हो गया, जो पुराना खांसी है कभी ठीक नहीं हो रहा है, वो लोग भी कर सकते हैं या दूसरा आदमी भी करके उनके लिए तैयार कर सकता है यह टुटका। तो आप लोगों को क्या करना है, जो सादा वाला लाजबंती है, जो चुई मुई जो सादा वाला है, जो लंबा लंबा ऊपर की तरफ रहता है, देखने में सबुज रंग का लगता है, आप लोगों को उसके पास जाना है। आप लोग देख सकते हैं ये सादा लाजबंती है, आप लोगों को उसके पास जाना है शनिवार या मंगलवार का दिन। आप लोगों को क्या करना है, पूर्व दिशा में मुंह करके अपने इष्टदेव को मान के प्रणाम करके मन में विश्वास रख के इस लाजबंती का पौधे को मिट्टी से उखाड़ लेना है सांस बंद करके। फिर उखाड़ने के बाद आप लोग सांस छोड़ दीजिए और उसका जो जड़ निकलेगा लंबा सा, उसको काट के धुलाई करके लेके आ जाइए। फिर उसको छोटा छोटा करके काट के एक धागे की मदद से माला तैयार कर लीजिए। फिर उसी दिन भी आप लोग कर सकते हैं या दूसरा भी कोई भी दिन कर सकता है, लेकिन शनिवार या मंगलवार का दिन होना चाहिए उसी दिन भी। तो जो इस दिन शनिवार या मंगलवार आप लोगों को हो जाएगा
मिल जाएगा उसी दिन आप लोगों को ये माला तैयार करने के बाद इसमें 7 बार नहा के शुद्ध वस्त्र पहन के भगवान का सामने जिस घर में जहाँ पे भी आपका इष्ट देव रहते या भगवान रहते उसी भगवान के सामने जाके बैठ के शुद्ध वस्त्र धारण करके आप लोगों को उसी माला को हाथ में लेके उसमें 7 बार गायत्री मंत्र जप करना है। 7 बार आप लोग गायत्री मंत्र जप करके और प्रणाम करके फिर उसी को जिनका खांसी कभी ठीक नहीं हो रहा है, जो रोगी है, उन लोगों को बीमारी है, जो जिसको खांसी है, पुराना खांसी है, उनके गले में धारण करा दीजिए। अगर आप लोग खुद के लिए कर रहे हैं तो खुद भी धारण कर सकते हैं, या दूसरे के लिए कर रहे थे उसको धारण करा दीजिए। मंगलवार या शनिवार का दिन शुद्ध वस्त्र धारण करके 7 बार भगवान का सामने बैठ के गायत्री मंत्र जप करके फिर गले में धारण करा दीजिए। बस उसके बाद दोस्तों आप लोग कुछ ही दिनों में देखेंगे फिर आपका जो पुराना खांसी है कभी ठीक नहीं हो रहा था वो धीरे धीरे कम होने लग रहा है और धीरे धीरे ठीक होने लग रहा है और पूरी तरह से जड़ से ख़त्म हो जाएगा और ठीक हो जाएगा। दोस्तों आप लोग एक बार आजमा के देखिए, एक बार प्रयास करके देखिए, आप लोगों को ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। और मेरा वीडियो भी इतना तक है, आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए ताकि वो लोग भी मेरा वीडियो देख के उसका फ़ायदा उठा सके। धन्यवाद दोस्तों।